हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। आज हम स्पेशली बात करेंगे एक बजट सीरीज़ के गेमिंग कीबोर्ड के बारे में। ठीक है, और ये कीबोर्ड बहुत ही पॉपुलर है आजकल में। तो मैंने वही एक कीबोर्ड परचेज़ किया, तो उसको मैं अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा आपको और बताऊंगा उसका कुछ फीचर्स, और देखेंगे कि हाल ही में कीबोर्ड बहुत अच्छा है या फिर नहीं। सो हे गाइस, ट्रेजर हंट यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हो मेरे पास एक बड़ा सा पैकेट है जो अमेजोन वालों ने मेरे को सेंड किया। इसमें हाल ही में इसमें एक छोटा सा कीबोर्ड ही है, लेकिन इसने इतना बड़ा पैकेट दे दिया मुझे और मैंने इसे पहले से अनबॉक्सिंग करके रखा हुआ और एक दो हफ्ते से मैं इसे यूज़ भी कर रहा हूँ। तो आपके साथ वो एक्सपीरियंस शेयर करूँगा कि वो कैसा है। सो इसे करते हैं अनबॉक्सिंग। कैमरा को थोड़ा पास में लाते हैं, ठीक है। सो इधर एक बड़ा सा पैकेट है। पैकेट को ऐसे ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद इसके अंदर एक पैकेट है जो कि है कीबोर्ड का। और गाइस, ये वो फेमस कीबोर्ड जो हाल ही में बहुत पॉपुलर हुआ है। सो इसका एक ओवरव्यू देख लीजिए आप। ये वो कीबोर्ड और इसका नाम है कॉस्मिक बाइट CVZK02 करुणा वायर्ड गेमिंग कीबोर्ड। हाँ भाई, ये करुणा कीबोर्ड है, उससे डरने की कोई बात नहीं है। ये करुणा कीबोर्ड है जो अब इसको इसे हम करते हैं अनबॉक्सिंग। ऐसे इसे ओपन करने के बाद इस तरह के एक पैकेट रहते हैं इसमें, जो ऐसे पैकेट में आता है। और इसको हम निकाल लेंगे यहाँ से, इस पैकेट को। तो इसे हमने निकाल लिया और निकाल लेने के बाद हम इसे कवर से निकालेंगे और इसे हम कवर से निकाल के साइड में रख देते हैं और देखते हैं इसके पैकेट में क्या है। और ऐसे इसके पैकेट में है कि यूज़र मैनुअल, ठीक है। ये है कि यूज़र मैनुअल कॉस्मिक बाइट का CVZK02 करुणा वाइड गेमिंग कीबोर्ड। और ये है यूज़र मैनुअल। इसमें कुछ फंक्शन वगैरह है इस कीबोर्ड की, तो वो मैंने हाल ही में से पढ़ लिया, तो आपको मैं दिखा दूँगा, पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इसे हम साइड में रखते हैं और बाकी पैकेट में कुछ नहीं है, पैकेट बिल्कुल खाली है। इसको भी हम साइड कर देते हैं और अब देखते हैं असली कीबोर्ड। सो इस कीबोर्ड का बिल्ड क्वालिटी, मुझे ओवरऑल ये कीबोर्ड का बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छा लगा। ये कीबोर्ड का बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छा है। और इसका जो बैक क्लिट है, इसका बैक फुल्ली रेड कलर का है और इसमें दो स्टैंड मिलता है इसको थोड़ा ऊपर करने के लिए। और क्वालिटी वाइज है तो प्लास्टिक से बना है। और इसका जो की है वो 5 मिलियन स्ट्रोक से प्रोवाइड करता है। और गाइस, इसका साउंड थोड़ा कम है बट चल जाएगा, मैकेनिकल कीबोर्ड जैसा तो फुल साउंड नहीं है। और इसका एक अब वायर देखो, ये आम वायर जैसे नहीं है, ये ब्रेडेड वायर है, ब्रेडेड केबल है। और इसका USB कनेक्टर है। और इसको मैं एक जो मैकेनिकल कीबोर्ड आता है उसको आप तो स्विच देखे हो, चेरी MX ब्लू या फिर चेरी MX रेड, उसका स्विच अलग तरीके से आता है। तो मैं इसका स्विच एक बार निकाल के दिखाऊंगा आपको। ये वाला स्विच देखिए गाइस, ये हालांकि ये मैकेनिकल कीबोर्ड नहीं है बट ये मेम्ब्रेन कीबोर्ड है। अगर आपका PC बिल्ड का बजट अराउंड 40 से 60,000 है तो अब ये ज़रूर से ज़रूर मैं बोलूँगा कि ये कीबोर्ड को परचेस करो। या ये बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है, हाई एंड मैकेनिकल कीबोर्ड के जैसा फीलिंग देता है, क्योंकि इसका 8GB कलर बहुत अच्छा है। तो उसका मैं 8GB कलर आपको दिखाऊँगा। और गाइस, जो की है बहुत ही सॉफ्ट की है और ये हाई एंड मेम्ब्रेन कीबोर्ड है। सो आप इसे जरूर से ज़रूर परचेस करना। सो मैं इसे मोबाइल से कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ इसका लाइट। गाइस, मैंने इसे OTG केबल के थ्रू ऐसे मोबाइल से कनेक्ट कर लिया और आपका अब इसका लाइट देख सकते हो, ये बहुत ब्राइट लाइट है, ठीक है। सो इसका जो लाइट है वो मैं फंक्शन बताता हूँ। इसमें 7 8GB कलर है, ठीक है। 7 8GB कलर है, बहुत सारे मोड है। और आप चाहो तो इसका लाइट को, सबसे पहले मैं इसका लाइट का ब्राइटनेस जो है उसको कम ज़्यादा करना सिखाता हूँ आपको। इधर जो ये जो फंक्शन की है, ये आप की देख रहे हो, फंक्शन की FM लिखा है, इसी से सब कंट्रोल होता है। जैसे कि मैं अगर चाहूँ तो इस लाइट को कम कर सकता हूँ। तो इधर लिखा है पेज अप और पेज डाउन का बटन है, वहाँ पे अब फंक्शन की प्रेस करो और पेज अप का बटन को, पेज डाउन का बटन को अब क्लिक करो तो
उसके बाद सॉरी प्रेस डाउन के बटन को प्रेस करने के बाद इसका जो लाइट है तो देख सकते हो अब कम हो गया। सो इसे फिर से हम प्रेस करेंगे तो ये बंद ही हो गया, कोई बात नहीं। फिर से हम इसे लाइट अप करते हैं। जो ये स्विच है इसके बगल में, ये वाला स्विच है, इसका लाइट अप बंद भी कर सकते हो और फिर से इसे दबा के इसका लाइट अप ऑन कर सकते हो, कोई बात नहीं। अब जो इसका लाइट बहुत अच्छा है। और इसका मैं पेज डाउन करके दिखाता हूँ फंक्शन की, और फंक्शन की के बाद सब पेज डाउन तो ये ब्राइटनेस बहुत ही कम हो गया लास्ट लेवल। अब अगर फंक्शन की प्रेस करके पेज अप करते हो तो इसका ब्राइटनेस हाई हो जाता है। वैसे इसका साउंड बहुत अच्छा है, आपको इसमें इसका साउंड भी सुना देता हूँ। तो इसका जो इफेक्ट है मैं सबसे पहले दिखाता हूँ। अगर आप फंक्शन का की प्रेस करोगे और ऊपर जो नंबर है इधर 1 है, 1 प्रेस करोगे तो यही कलर आएगा स्टार्ट करने के बाद। और फिर हम फंक्शन +2 करेंगे तो ये ऐसा कीबोर्ड के इधर उधर हिलता रहेगा। और फिर फंक्शन +3 करेंगे तो इसका कलर अपने आप चेंज होगा। ये देखिए इसमें 7 टाइप का कलर है जो मैं आगे जाके दिखाने वाला हूँ। ये कलर डिम होके फिर से लाइट अप होता है। सो फंक्शन +4 करते हैं। फंक्शन +4 करेंगे तो ये इस तरह से आएगा। और अगर आप चाहते हो कि ये जो अभी जो ये राइट से लेफ्ट जा रहा है, अगर चाहते हो कि ये लेफ्ट से राइट जाए तो फंक्शन प्लस इधर जो एरो है इसको क्लिक करना पड़ेगा तो ये लेफ्ट से राइट जाएगा, कोई बात नहीं। और फिर फंक्शन +5, इसमें आप अलग अलग कलर को आसानी से सेट कर सकते हो। जैसे कि ये सिर्फ रेड है और इसमें आप दिखाएंगे कि 7 जो कलर है वो 7 कलर का ही फंक्शन दिखाऊंगा मैं। ये फंक्शन +5, फिर से ये ग्रीन, और ये तीसरा कलर ब्लू, चौथा कलर येलो, पांचवा कलर ये अलग टाइप का कलर है, मुझे इसका नाम नहीं पता। फंक्शन +5 ये पिंक टाइप का कलर है। और ये फंक्शन +5 ये वाइट टाइप का कलर है। और ये लास्ट ये 7 नंबर 7 ये लास्ट ऑफ द लिस्ट ये कलर है। और इधर जो लोगो है कॉस्मिक बाइट के बहुत ही अच्छा लगता है। और गाइस इसमें एक फंक्शन है जो आपको बस मैं बताऊंगा। अगर आपके पास कोई 8 GB मैट नहीं है तो वो आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है, क्योंकि इधर जो इसका नीचे सॉरी कैमरा से तो ज़्यादा दिख नहीं रहा है। अगर आप इसको यूज़ करोगे तो ही पता चलेगा, क्योंकि इसका जो मैंने पीछे दिखाया था रेड कलर का। सो जब भी ये अंधेरे में आपका कीबोर्ड ऑन करते हो तो पीछे जो रेड कलर का राइट है वो टेबल में 8 GB मैट की तरह लगता है, तो ये बहुत ही कूल है। और इसका जो फीचर्स है अभी अब इसे फंक्शन +6 करेंगे, ठीक है। तो इसे ये फंक्शन +6 करेंगे तो ये ऐसा चारों तरफ से आके मिडल में कलर अटक जाता है, कोई बात नहीं। अब फंक्शन +7 सो ये है गेमिंग मोड। सो गेमिंग के लिए ज़्यादातर ये यूज़ होता है, आप देख सकते हो ये गेमिंग मोड, ठीक है। सो अंधेरे में दिखाई नहीं दे रहा है। फंक्शन +8 करते हैं तो फंक्शन +8 करूँगा तो ये ऑफ हो गया, तो जहाँ से मैं प्रेस करूँगा वहीं से लाइट आएगा, आप ख्याल करना। ये बहुत अच्छा फीचर है। और लास्ट फीचर बहुत ही अच्छा है, जैसे मैं आपको लास्ट फीचर दिखाता हूँ। सो आप ध्यान से देखना, जब भी मैं फंक्शन +9 करूँगा तो मैं अभी फंक्शन +9 कर रहा हूँ तो कीबोर्ड का लाइट चला गया। बट ये बहुत इंटरेस्टिंग फीचर है। अब मैं मेरा मोबाइल को स्मार्टफोन को लेकर आऊँगा और फिर मैं एक म्यूज़िक ऑन करूँगा इसमें। सो मैं म्यूज़िक ऑन कर रहा हूँ। सो म्यूज़िक ऑन करते अब अच्छे से सुनना कि ये म्यूजिक से सिंक हो जाता है, ठीक है।
सो गाइस, यही था इस कीबोर्ड के बारे में, इसका कुछ फीचर्स। और ये बहुत बढ़िया कीबोर्ड है, आप इसे आराम से ज़रूर परचेस करो। और इसे ही परचेस करना अगर आपके बजट 40 से 50,000 रुपीज़ में है, पीसी बिल्ड करना चाह रहे हो और आपको एक गेमिंग कीबोर्ड लेना है जिसका बजट अगर 1000 रुपीज़ है, तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि और 200 रुपये ज़्यादा स्पेंड करो और इसे परचेस करो। बहुत अच्छा गेमिंग कीबोर्ड है। और बस ऐसा ही, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके परचेस करो। और अगर आप ऐसे असम कंटेंट डेली देखना चाहते हो तो नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब करो। और अभी जो स्क्रीन में इंस्टा का ID है उसे जाके मेरे को फॉलो करो। और मेरा डिस्क्रिप्शन का लिंक, सोशल मीडिया का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जाके फॉलो करो। बस इतना ही। और गाइस, इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था बजट गेमिंग मॉनिटर की वीडियो, जो अंडर 1000 रुपीज़ है। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा तो नीचे जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे जाके उस वीडियो को देखो। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। ऐसे असम कंटेंट मैं आपके लिए डेली लाता रहूँगा। थैंक यू।